राम राम दोस्तों, आज हमारे 75 हार्ट का 26वां दिन। सबसे पहले पानी पी के फ्रेश होकर आ गया था एनआईटी घाट। यहाँ पे आगे किया था मैंने जंप एंड जैक, फिर मारा था पुशअप, फिर किया था स्क्वाट्स, फिर किया था स्टेयर का वर्कआउट, फिर लास्ट में थोड़ा जॉगिंग करके वर्कआउट खत्म कर दिया था। फिर अंकल खिला रहे थे कौवों का दाना। फिर मैं जोश में आगे करेले का जूस पी लिया था, जो कि बहुत ही कड़वा था, मुझे पिया नहीं गया। फिर मैंने दातुन किया था वहीं पर, फिर एक नारियल पानी पी लिया था और पटना पुलिस के डर से हेलमेट पहन के पी रहा था। उसके बाद घर आकर खाना बना के खा लिया था, फिर निकल गया था सर्विस सेंटर। आज कोई काम भी बाकी था गाड़ी में, तो फिर काम करवाया, फिर सत्तू पिया था, फिर रात को घर निकल गया था। घर जाकर फिर जिम में आकर वर्कआउट किया था, थोड़ा शोल्डर मसाज करके पुशअप मार के वर्कआउट शुरू कर दिया था। ये सारा वर्कआउट मैंने किया था जो आप लोग देख रहे हो, 4-4 सेट जो मैं करता हूँ हमेशा। उसके बाद घर आकर खाई थी रोटी। उसके बाद फिर मैंने पढ़ा बुक, और ये रही आज की सेल्फी जो आप देख रहे हो। सारा टास्क हो गया हमारा कंप्लीट। जय श्री राम, जय हिंद।